हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त मेडिकल थेरेपिस्ट। तो दोस्तों, मैं आज बात करने वाला हूँ ह्यूमन के हार्ट का साउंड कैसा होता है। तो दोस्तों, अगर आप इस साउंड को सुनेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि हार्ट का साउंड कैसा होता है। तो बहुत लोग से बोलते हैं कि हार्ट का साउंड धक धक करता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ओरिजिनल में हार्ट का साउंड लब डब होता है, जिसके चलते हम लोग इसे फ्रीक्वेंसी मशीन में सुनते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हार्ट का साउंड कैसा होता है। तो सुनिए कैसा होता है।